फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेड कलर का प्रेस कर कर और बगल में ये जो बेल है इसको दबाकर ऑल पर क्लिक कर लीजिए, जिससे कि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिले जो भी हम वीडियो अपलोड करें। मैं बता दूँ, हेलो फ्रेंड्स, आ चुके हैं आप एक बार फिर से एक टेक्निकल साथी यूट्यूब चैनल लेकर। मैं पहले बता रहा हूँ कि हमारी क्वालिटी इसमें ख़राब आ रहा है क्योंकि मैं ये जो वीडियो शूट कर रहा हूँ ये Samsung J2 से शूट कर रहा हूँ, ठीक है। पर क्योंकि Samsung J2 में अगर एक्सपेरिमेंट करता क्योंकि इसमें OTG सपोर्ट नहीं कर रहा था, ठीक है। इस मेरी Realme 3 में सपोर्ट कर रहा था, तो मैं इससे रिकॉर्ड कर रहा हूँ और आपको उसमें दिखाऊँगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को तुरंत स्टार्ट करते हैं। आपके लिए बता रहा हूँ क्या क्या चाहिए आपको। पहले तो एक कीबोर्ड चाहिए, ठीक है। अच्छा से कीबोर्ड चाहिए, कोई भी ले लें, सस्ता पुराना। और उसके बाद एक मोबाइल चाहिए जो OTG सपोर्ट हो। मैं बताऊँ जो Realme जो 3 है, ये देखिए, ये जो OTG है मैं दिखा रहा हूँ आपको, देखिए ये जो दिख रहा होगा आपको OTG, ठीक है। OTG सपोर्ट कर देंगे, ठीक है। मैं यहाँ से ऑन कर लेता हूँ। Realme 3 में सब में OTG सपोर्ट करते हैं। और आपको वेबसाइट है, मैं उस वेबसाइट को मैं आपको डायरेक्ट दे दे रहा हूँ, लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप वहाँ से जाकर देख लीजिएगा, पर पहले वीडियो को देख लीजिए कैसे आपको करना है टाइपिंग, ठीक है। पहले वीडियो को देखिए, देख तो लो भाई, उसके बाद जाना डिस्क्रिप्शन में। नहीं तो थोड़ी सी जल्दीबाजी में ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ, 1 मिनट रुक जाइए। और ये रही वेबसाइट खुल रही है। मैंने टाइपिंग ऑन कर ली है। मैं कीबोर्ड और ये जो OTG है मैंने लिया है, ठीक है, दोनों लिए हैं। और मैंने इससे कनेक्ट किया है, यहाँ से देख लीजिए, मैंने दोनों कनेक्ट कर दिया, अपने माउस और कीबोर्ड। आप कर सकते हैं, पर मैं फ़िलहाल अभी उसके बाद ऐसा खुल जाएगा पूरी तरह से, ठीक है। तो आपको सीधे क्या करना है, थोड़ा सा इसको ऐसे लैंडस्केप कर लेना है। मैं इसको लैंडस्केप कर लेता हूँ। देखिए लैंडस्केप होगा तो आप इसको थोड़ा सा और एक डेस्कटॉप मोड में कर लीजिएगा। डेस्कटॉप में मैं इसको कर लेता हूँ। नहीं, डेस्कटॉप में कोई दिक्कत नहीं। अब इसको थोड़ा सा जूम, ठीक है, थोड़ा सा इधर ऊपर करेंगे तो ये देखिए, ये वेबसाइट मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ से रैंडम है। आप यहाँ से कहीं भी कोई भी चीज़ कर सकते हैं, जैसे डाटा एंट्री, डाटाबेस, फायरवॉल, हैप्पी जैसे एक वर्ड है। तो अब यहाँ से आप टाइमिंग भी सेलेक्ट कर सकते हैं कि टाइमिंग कितने लगेंगे, 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट तक मैक्सिमम इसमें। और यहाँ पर आएंगे ऊपर तो अगर हाउ टू लर्न करेंगे तो ये सब बताएगा। यहाँ पर आप गेम भी कर सकते हैं। अगर आपको सीखना है, देखिए ये बता रहा है, ये भी सब, ये लेफ्ट हैंड साइड, राइट हैंड साइड आपको पूरी तरह बताएगा। यहाँ पर आएगा ऊपर, यहाँ पर गेम है, आप गेम भी खेल सकते हैं। ये देखिए अल्फ़ाबेट और ऐसा ही है। तो आपको चलिए मैं टाइपिंग करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो मैं 2 मिनट नहीं और 3 मिनट ले लेता हूँ। और इसको अब देखिए रीसेट है स्विच, मैं स्विच कर देता हूँ तो ये थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो मैं ऐसे कर लेता हूँ और मैं एक यहाँ से और यहाँ से मैं ये निकाल लेता हूँ पहले माउस का और इसमें लगा देता हूँ कीबोर्ड का, ठीक है। और ये देखिए यहाँ पर लाइट ब्लिंक कर रही है, दिख रहा है आपको, लाइट ब्लिंक कर रही है, इसमें आ गया। अब इसमें मैं क्या करता हूँ कि एक ना माउस भी इसमें लगा देता हूँ। और माउस लगाने के बाद आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर रख लेता हूँ। और मैं जैसे बताया था आपको वैसे टाइपिंग करनी है। मैं इसको ऐसे रख लेता हूँ, ये देखिए। ओ भाई सही हो जाए यार, ठीक है। आपको ये थोड़ा सा दिखे ऐसे। और अब ये देखिए माउस मेरा, मैं दिखाऊं, मेरा माउस भी दिख रहा है, आपको दिखाऊं ब्लैक, ये देखिए मेरा माउस भी दिख रहा है।
अब मैं टाइपिंग स्टार्ट करने जा रहा हूँ। कैसे देखिए टाइपिंग में 1 मिनट चाहिए, तो टाइपिंग शुरू से होगा तो मैं रीसेट कर देता हूँ। ये 3 सेकंड का स्टार्ट हो गया। अब मैं टाइपिंग स्टार्ट करने जा रहा हूँ। तो मैं बिना देखे स्टार्ट कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पर जब आपका गलत होगा तो ये रेड दिखा देगा, और अगर आप छोड़ देते हैं कोई चीज़ तो भी रेड दिखाएगा। तो मैं आपके सामने लाइव करके दिखा रहा हूँ कैसे आपको करना है। मैंने जितनी भी टाइपिंग ये मेरी स्पीड है जितनी भी आएगी, मेरी मैक्सिमम स्पीड के 41, पर इसमें रिकॉर्ड करते समय मैं अच्छे से नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि मेरा माइंड जो होता है, आपका दिमाग कॉन्सेंट्रेट होना चाहिए, कहीं भी दूसरी जगह पर व्यस्त नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो ये नहीं कि गाना सुन के आप करेंगे तो कभी नहीं होगा, और कभी आपकी स्पीड नहीं बढ़ेगी, इतना बता रहा हूँ। और और 3 मिनट समाप्त हो चुका है दोस्तों। और ये देख सकते हैं मेरी 35 की स्पीड है, वो भी रिकॉर्डिंग करते समय। अगर मैं रिकॉर्डिंग करते नहीं समय तो मैं 40 तक कर देता था, 41 तक, और एक्यूरेसी मेरी 94 95 तक जाती थी। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। ठीक है, वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा फ्रेंड्स, और क्योंकि मुझे एक लाइक से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि मैं ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो आपको बना सकूँ। थोड़ी वीडियो क्वालिटी लो है, क्या करें, कैमरा नहीं भाई। अगर मदद करेंगे तो DSLR भी आ सकता है, आप लोग की चाहत है। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।